ये लड़का जब जा रहा होता है तभी यहाँ से ये गायब हो जाता है और किसी दूसरे जगह पहुंच जाता है, जिसे देख ये आदमी उसके पास जाता है और तभी ये बोलता है कि मुझे तुम्हारा ही इंतजार था। जिसके बाद ये उससे माफी मांगने लगता है। जिसके बाद जब लड़का यहाँ आराम कर रहा होता है तभी ये आदमी दोबारा आता है और कुछ आदेश देकर चला जाता है। जिसके बाद ये आराम से बैठने जाता है कि तभी इसे किसी की आवाज सुनाई देती है और तभी हम इस लड़के को देखते हैं जिसे ये गले लगाकर रोने लगता है और फिर इस आदमी के पास लेकर जाता है। तो ये लड़का इसके आगे हाथ जोड़कर बैठ जाता है, पर तभी लड़के के पास एक अद्भुत जानवर आता है और उसे कुछ शक्ति देता है जिससे वो खुश हो जाता है और उसे कुछ बातें भी बताता है और इस लड़के की शक्ति भी उसे दे देता है। जिसके बाद लड़का इस लड़के को गले लगाकर कूदने लगा है। अब इसके आगे की वीडियो देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें।